टिम्मी नाम का छोटा बवंडर मंगलवार को एक शानदार विचार के साथ उठा। वह अपने गोल्डफिश कैप्टन बबल्स को भौंकना सिखाएगा। टिम्मी ने अपनी सुपर हीरो वाली पजामा पहनी हुई थी, जिस पर नाचते हुए टैको बने हुए थे, और एक चम्मच को माइक्रोफोन बनाकर मछली के कटोरे की ओर मार्च किया। मेरे बाद दोहराओ, उसने बहुत गंभीरता से कहा। वुफ! कैप्टन बबल्स ने एक बार दो बार पलक झपकाई और फिर छप छप की आवाज निकाली, जो छप छप की आवाजों के इतिहास में अब तक की सबसे तेज आवाज थी। टिमी ने सिर हिलाया। अच्छा, वार्म अप, अब जोर से कोशिश करो। परिवार की बिल्ली प्रिंसेस फ्लफर नूडल मेज पर कूद गई, एक भगोड़े मोजे पर फिसल गई और गलती से ब्लेंडर चालू कर दिया। ब्लेंडर एक भ्रमित ड्रैगन की तरह दहाड़ा, जिसने एक काजू निगल लिया था। कैप्टन बबल्स अपने कटोरे में घूम रहे थे। टिमी चिल्लाया और राजकुमारी फ्लफर नूडल ने गुरुत्वाकर्षण को दोषी ठहराया। तभी दादी अपनी चीखने वाली स्कूटर पर झूम करते हुए आईं, चश्मा पहने हुए और आपात स्थिति के लिए एक रबर चिकन पकड़े हुए थी। सूप क्यों गा रहा है? उसने पूछा। विज्ञान, टिमी ने उत्तर दिया। उसने सावधानी से कटोरा उठाया और घोषणा की, देखो, दुनिया की पहली भौंकने वाली मछली। ठीक उसी क्षण कैप्टन बबल्स ने एक छोटा सा बुलबुला छोड़ा, जो संदिग्ध रूप से वूफ जैसा लग रहा था। हर कोई जम गया। ब्लेंडर रुक गया। बिल्ली ने सलाम किया। दादी जी विनम्रता से सोफे पर बेहोश हो गईं। टिमी मुस्कुराया। कल, उसने फुसफुसाया, हम उसे योडल गाना सिखाएंगे।